अस्सलाम वालेकुम। ये दूसरा पार्ट है इसी वीडियो का। ये देखें जैसा काफ़ी ख़तरनाक काम किया जा रहा है। ये ऊपर ये इलेक्ट्रिसिटी की मेन वायर्स गुजर रही हैं। ये देखें, बहुत गहरा है ये। ये आधा तो कवर हो गया, ये अब मज़ीद कर रहे हैं। फिर हटा दिया। ये जनाब सही तरह रखा नहीं जा रहा। ये वायर्स जो हैं ये बीच में तंग कर रही हैं, इसकी वजह से जो है ना वो ये लड़का जो है वो ठीक कर रहा है। देखो अब ये कैसे उठा के उधर करते हैं। ये देखें जनाब, अब ये तारों से इधर आ गया है। जनाब ये लड़का ये इसके कुंडों में फंसा रहा है। काफ़ी मुश्किल काम है ये जो कर रहे हैं। ये करते करते जनाब एक तार टूट गई है। ये देखें, ये लटक गई है तार। एक मेन वायर्स हैं ये। देखें अब इनका काम चलता है या नहीं। ये देखें जनाब, ये फिर इधर से उठाया गया है। ये देखें वो रखते हुए ख़राब हो रहा है। ये लें जनाब, ऑलमोस्ट पूरा कवर हो गया। देखें क्रेन्स क्या चीज़ हैं। Guys, the mission is successful. Almost. काफ़ी एफर्ट है ये करने में जनाब। एक इनके ये काम करते हुए तार टूट गई है, पर वो कोई बात नहीं। वापडा वाले हमारे जिंदाबाद हैं, वो कर देंगे खुद ही आकर ठीक। ये जनाब देखें घुमा रहे हैं। इधर करो यार, इधर करो, क्या हो गया। हाँ उठा के मेरी तरफ आने दो थोड़ा। वो आ गया तो मेरे से मजा नहीं जाना। जनाब आपने क्या फरमाया? मैंने कहा आपकी तरफ आ गया, फिर हमकी आंखें बाहर आ जाएंगी। वीडियो पर ध्यान दें। ये लड़के आपको पता है फिर ऐसे ही बोलते रहते हैं जो कुछ मर्जी। अरे वाह, पूरा कवर हो गया। ओके जनाब, अल्लाह हाफिज़। अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगी हो, आम हर बंदे को तो नहीं अच्छी लगेगी,
जो टेक्निकल बंदा है उसको बहुत पसंद आएगी। तो जनाब सब्सक्राइब और लाइक और कमेंट्स और शेयरिंग तो बनती है। ओके जनाब, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू सो मच।